दोस्तों कब ड्रिल डी कैप्सूल डाइफेनिहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड कैप्सूल IP 25 mg में। जी हाँ दोस्तों, इफेक्टिव रिलीफ फ्रॉम कफिंग, स्नेजिंग, रनी नोज और श्योर थ्रोट में बहुत ही अच्छी इफेक्टिव दवा है दोस्तों। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, इस दवा को विदित हेल्थ केयर कंपनी बनाती है और इंटास फार्मास्यूटिकल कंपनी से बेचती है। 46 रुपए इसका मौजूदा समय में दाम है और बहुत ही अच्छा कैप्सूल है। देखने में बहुत ही खूबसूरत पैकिंग है दोस्तों। अगर आपको ये सब समस्याएं हैं, खांसी है, रनी नोज, सर्दी है, चेस्ट कंजेशन है, गले में थ्रोट इन्फेक्शन है, तो इसके लिए ये बहुत अच्छी दवा है। शेड्यूल एस ड्रग दवा है, तो बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के ना ही इसे खरीदें और ना ही कोई मेडिकल स्टोर वाला इसे बेचे। कब ड्रिल डी कैप्सूल।